अम्मी ने बोला दही लेकर आओ। चलो भैया घर का भी काम कर लेते हैं। खुली है या नहीं खुली है? मार्केट बंद है क्या? खुली है, खुली है। दही दे दीजिएगा आधा किलो। उधर से दही लेना था आधा किलो। खट्टी मीठी खट्टी 20 रुपए। ऑफ हो गया है। बाय, हैव अ ग्रेट टाइम। 20 रुपए की आधा किलो दही। वाह। ये गिलास पतला है क्या? हाँ थैंक यू। आज पहली मरतबा दही लेकर जा रहा हूँ घर पर। बचपन में लेके गया हूँ। घर का काम अम्मा अपने ही से करती है, हमसे नहीं कराती। शर्म करो शर्म।